हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करती हूँ आप सभी लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। सर्दी का मौसम है और साथ में वायरस भी फैल रहा है। इसको लेकर आप इंस्टेंट काढ़ा कैसे बनाएंगे वो मैं आपको एक छोटी सी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो ये मेरा सबसे पहले थोड़ी सी चाय पत्ती इसमें डालिए, आधा चम्मच के आसपास चाय पत्ती, क्योंकि मैंने पानी पहले ही बॉईल होने के लिए रख दिया था तो पानी अच्छे से बॉईल हो चुका है। और इसके बाद आप इसमें सारे जो मसाले हैं, जैसे मैंने इसमें बड़ी इलायची ली है, छोटी इलायची है और इसके साथ ही साथ काली मिर्च है, लौंग है, अदरक है, तो ये मैंने अच्छे से कूट के यहाँ पे रख लिया था। तो ये आप इसमें ऐड कर दो। और इसके साथ ही साथ काली मिर्च मैंने कूटी नहीं है क्योंकि मेरे पास पाउडर था तो मैं उसी को ऐड करूँगी। थोड़ा सा यहाँ पे काली मिर्च ऐड कर दो। इसके बाद इसको थोड़ा सा पकने देंगे। काली मिर्च आपको ज़्यादा नहीं डालना है, वरना क्योंकि मसाले खड़े जो इसमें डाले हैं वो भी हैं तो टेस्ट बहुत ज़्यादा तीखा तीखापन वाला हो जाएगा। अब इसे थोड़ा सा पकने देंगे। इसके बाद इसमें अच्छे से इसको पकने देंगे क्योंकि इसमें मैंने इलायची, एक बड़ी इलायची डाली है और 2-3 छोटी इलायची हैं, काली मिर्च है और इसके साथ ही साथ इसमें लौंग है और भी कई सारे खड़े मसाले होते हैं जिससे आप यूज़ कर सकते हैं, पर मेरे पास इस समय यही सब था तो मैं इसी को ऐड कर रही हूँ। अब ये अच्छे से बॉईल हो रहा है। अब यहाँ पे आप मीठा चाहते हैं या फिर आपको मीठा नहीं पसंद है तो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। मैं यहाँ पे मीठे के लिए थोड़ा सा 1 चम्मच के आसपास शहद ऐड कर रही हूँ। एक चम्मच शहद इसमें मैं ऐड कर रही हूँ क्योंकि शहद गर्म होता है तो वो खांसी, सर्दी, इन सब चीज़ों के लिए भी काफ़ी अच्छा माना जाता है, तो वो मैं ऐड कर रही हूँ। अभी थोड़ा सा पकने दे रहे हैं, ये पक रहा है। अब इसमें मैं थोड़ा सा नींबू भी ऐड करूँगी। तो अब इसको अच्छे से थोड़ा पकने देते हैं। तो ऑलमोस्ट इसको काढ़ा भी कह सकते हैं, इसको ब्लैक टी भी कह सकते हैं, देसी ब्लैक टी, क्योंकि काढ़े में तो और भी बहुत सारे खड़े मसाले टाइप के पड़ते हैं, तो एक तरीके से ये ब्लैक टी है जिसको आप काढ़ा भी कह सकते हैं। तो अब ये एकदम देखिए आप बिल्कुल पक गया है अच्छे से, क्योंकि मैंने पानी पहले ही बहुत ज़्यादा उबाल दिया था। तो इसको बंद करिए। इसके बाद हम इसको जिसमें कि आप लेना चाहते हैं उसमें ले सकते हैं। तो ये हमारी देसी ब्लैक टी बन के तैयार है।